दोस्तों आप सभी को हैप्पी होली। क्या आपके भी घुटनों में कट-कट की आवाज़ें आती है? साथ ही साथ आपके घुटनों में दर्द बना हुआ है। डॉक्टर्स आपको ऑपरेशन करवा कर नी रिप्लेसमेंट करवाने की सलाह देते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार की समस्या में आप कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहली दवा जो आती है दोस्तों सिम्फाइटम ऑफिसिनलिस नाम की दवा रहती है। इसको 200 पोटेंसी में आपको लेना है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को लेना है। आपको डायरेक्टली टंग पर ले लीजिए। इसके साथ में दोस्तों एक टैबलेट आती है जो कि होम्योपैथिक टैबलेट है, न्यू ऑर्थो पावर के नाम से आती है। बहुत ही इफेक्टिव टैबलेट है। इसमें 2 टाइप की टैबलेट रहती है। इसमें एक छोटी टैबलेट रहती है और एक बड़ी टैबलेट रहती है। तो एक छोटी टैबलेट और एक बड़ी टैबलेट सुबह और एक छोटी और एक बड़ी टैबलेट शाम को आपको लेना है। आप खाना खाने के आधे घंटे पहले इन दवाओं को लें और देखेंगे कि जो आपके घुटनों में से कट-कट की जो आवाज़ आती थी, घुटनों में दर्द की जो समस्या थी, वह समस्या धीरे-धीरे ठीक होने लगी है। ऐसे ही हेल्दी टिप्स पाने के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।